कुछ तो गिवन दिया होगा, वो गिवन है 50 मीटर पर सेकंड। इसी की मदद से अब हम निकालेंगे, मैं अप्लाई करने वाला हूं वर्क एनर्जी थ्योरम। वर्क टोटल बराबर चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। इनिशियली रेस्ट से ड्रॉप आता है, इसलिए इनिशियल वेलोसिटी 0 है, इसलिए सिर्फ हाफ एम वी स्क्वायर लिया। पुट करो 1/2, मास है 10 की पावर -3, वेलोसिटी है 50 का स्क्वायर। 1/2 एज इट इज, 10 की पावर -3 एज इट इज, 50 का स्क्वायर 2500 काटा कुटी 1250। 1250 के ऊपर अगर पावर लगाती है -3, तो 3 अंक से आगे गया 1.25 जूल। ये आ गया वर्क टोटल। अब वर्क टोटल है, पुट कर दो, पीछे आ जाओ बेटा, यहाँ पुट कर दो वर्क टोटल कितना आया 1.25 - 10 बराबर वर्क एयर। आंसर निगेटिव में आएगा, 10 में से 1.25 गया, 8.75 जूल। दिस इज वर्क ड्यू टू एयर रेजिस्टेंस। ऑप्शन किससे मैच हो रहा है? सी से। थैंक यू सो मच, फिर मिलेंगे।